नमस्कार। खर्राटे लेना एक साधारण रोग है जिसमें रोगी सोने के बाद नाक से तेज आवाज के साथ सांस लेता है और छोड़ता है। आइए जानते हैं खर्राटे लेने के कारण। खर्राटे लेना रोग का कोई कारण नहीं है, लेकिन इस रोग पर खोज करने वाले चिकित्सकों का कहना है कि खर्राटे लेने का मुख्य कारण है। नंबर 1, नाक में उत्पन्न रुकावट होना। नंबर 2, शराब पीना। नंबर 3, लंबा मुलायम तकिया लेकर सोना। नंबर 4, पीठ के बल अधिक देर तक सोना। नंबर 5, सोने के लिए दवाइयों का प्रयोग करना। नंबर 6, अधिक मोटापा, नासापत का पथ भ्रष्ट हो जाना। नंबर 8, एडिनाइड की वृद्धि। नंबर 9, खराब मांसपेशियां स्तर। नंबर 10, दमा, धूम्रपान। नंबर 12, मुलायम तालू या जीभ के ऊपरी भाग का बढ़ जाना। खर्राटे लेना बंद करने के लिए कुछ उपाय। नंबर 1, अच्छी नींद लाने एवं खर्राटे बंद करने के लिए रात को गाय का घी हल्का सा गर्म करके 1 से 4 बूंद दोनों नथनों में डालें। नंबर 2, शराब व सिगरेट आदि नशीले पदार्थों का सेवन न करें। नंबर 3, सोते समय अपने शरीर को पूर्ण आराम दें तथा सोते समय ध्यान रखें किसी भी अंग पर जोर न पड़े। नंबर 4, अधिक भोजन न करें तथा अधिक देर तक जागने से भी बचें। नंबर 5, नाड़ी शुद्धि के लिए अनुलोम विलोम प्राणायाम का अभ्यास करें। नंबर 6, करवट लेकर सोएं। नंबर 7, यदि मोटापा हो तो वजन को कम करें। नंबर 8, रात को सोने से पहले अधिक खाना न खाएं। नंबर 9, नींद के लिए नींद की गोलियों या अन्य दवाइयों का प्रयोग न करें। नंबर 10, जिन्हें रात को सोते समय खर्राटे लेने की आदत पड़ गई हो, उसे खर्राटे से बचने के लिए रात को सोते समय मन को शांत एवं मस्तिष्क को बाहरी विचारों से मुक्त रखकर सोना चाहिए। धन्यवाद। अगर आपको यह जानकारी पसंद आई हो तो लाइक एवं शेयर करना न भूलें।